उफ, ये रोज रोज का टेंशन, कुछ फ्रेश नहीं रहता और ये ढक्कन तो हर बार कहीं ना कहीं गायब ही हो जाता है। आपके घर भी यही प्रॉब्लम होती है? कंटेनर्स तो हैं पर या तो एयर टाइट नहीं है या फिर कभी लीकेज का टेंशन। तभी तो मैंने चुना एयरलॉक। ये है मेरी किचन का नया सुपर पावर। चाहे स्नैक्स हो या स्मूदी, लीकेज फ्री गारंटीड है। अब एयरलॉक के साथ लाइफ हुई टेंशन फ्री।